आप भी अपने वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट खोज रहे हो तो बिल्कुल सही रील पे आए। मैं बताने वाला हूँ ये सारे ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट आपको कहाँ मिलेंगे। उससे पहले इस वीडियो को सेव कर लेना, नहीं तो ये वीडियो भी कहीं ना कहीं गुम हो जाएगी। सिंपली क्रोम पर सर्च करो माई इंस्टेंट। फर्स्ट वेबसाइट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने बहुत सारे बटन खुल जाएंगे। क्लिक कर देख सकते हो कि आपको कौन सा साउंड इफेक्ट यूज करना है। यहाँ आपको वो सारे ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, उनको आप अपनी वीडियो में यूज कर सकते हो। और फॉलो कर लेना ऐसी हेल्पफुल वीडियो के लिए।